हेलो एवरीवन। सर्दी और खांसी बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, स्पेशली ड्यूरिंग वेदर चेंजेस। सूखी या गीली खांसी, बस एक बूंद और राहत शुरू। 1 ड्रॉप 1 प्रॉब्लम, इंस्टेंट कफ रिलीफ विद द होम्योपैथी मेडिसिन। ड्रॉसेरिया 30 सूखी या बार बार आने वाली और रात में ज्यादा होने वाली के लिए बहुत ही असरदार है। जस्ट 1 drop every 2 hours and you will feel the relief kicking in। और गीली बलगम वाली के लिए एंटीमटार बहुत ही असरदार है। ये 2 होम्योपैथी दवाएं सूखी या गीली खांसी के लिए इंस्टेंट रिलीफ है। 1 drop 1 प्रॉब्लम, इंस्टेंट कफ रिलीफ विद द होम्योपैथीज।